ये आवाजें आप जिंदगी में पहली बार सुनोगे। तो सबसे पहले 40,000 साल पहले एक्सटिंक्ट हो चुकी इंसानों की तरह की स्पीशीज निएंडरथल्स की खोपड़ी की स्टडी करके साइंटिस्ट ने बताया कि वो ऐसी आवाजें निकाला करते थे। 1, 2, 3, 4. नेक्स्ट मैं दुआ करूंगा कि इस वीडियो के अलावा कभी भी आपको रियल लाइफ में ये आवाज सुनने को ना मिले, जो कि है एक न्यूक्लियर एक्सप्लोजन का साउंड। फाइनली इस यूनिवर्स की सबसे तेज आवाज होती है दो ब्लैक होल्स के आपस में टकराने की, जिसे साइंटिस्ट ने जुगाड़ लगाकर खास हमारे लिए साउंड वेव्स में कन्वर्ट किया। तो चलिए उसकी आवाज सुनते हैं। तो कैसी थी ये सब आवाजें?